आप में हिम्मत है तो ये बताओ, इसे दाबने पर नीला पानी निकलेगा या लाल पानी निकलेगा? जिनको लगता है इसे दाबने पर नीला पानी निकलेगा, वो लोग लाइक करके कमेंट में ए लिखे। जिनको लगता है इसके अंदर लाल पानी है, सब्सक्राइब करके भी लिखे। चलो दाब कर देखते हैं इसके अंदर कौन सा पानी। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं उसे पास कर दूंगी, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरा एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। लिखते हैं। अरे ये किया, इसे दाबने पर तो नीला पानी निकला। इसका जवाब सही था। कमेंट जरूर करना।